हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? वेलकम बैक टू माय गेमिंग वीडियो। तो आज हम खेलने जा रहे हैं यूएस रियल ट्रक सिमुलेटर। तो अभी हमने अपने की प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट और यहाँ डालेंगे अपना नेम हंटर और इसको कर देंगे एक्सेप्ट। अरे यार हट। और यहाँ कर दिया हमने एक्सेप्ट और यहाँ करते हैं क्लेम रुपीज और अभी करते हैं हम अपना गेम शुरू। अरे हट जा यार, बार बार आ रहा है। तो अभी कुछ बातें होगी इनके साथ। ये ना जॉब के बोल रहे गाइस, तो मैं भी मना क्यों करूं, मैं भी हाँ कर देता हूँ। ओके भाई, ये हो जाएगा काम। ये लोग बोल रहे हैं कि इस ट्रक को डेस्टिनेशन पे पहुंचाना है। तो अभी आ चुके हैं हम अपने ट्रक में। यहाँ देख सकते हो ट्रक की क्या लग रहा है, लग तो नहीं रहा पर बढ़िया ट्रक है। ओहो ये है इसमें, तो समझ गया मैं। चलो चलो गाइस, स्पीड तो देखो इसकी बढ़िया नहीं है स्पीड। इसकी वॉल्यूम बढ़ाए। अरे यार चलो स्पीड ऐड करते हैं। ओए होए शिट गाइस, पुलिस वाले पड़े हैं पीछे। गाइस पुलिस वाले पड़े हैं पीछे गाइस। ओए शिट, मुझे कहीं और जाना था। शिट मैंने आपका सुना पुलिस वाले हट जा पेट प्लेन। नो नो नो। ओए गाइस, इन लोगों ने पकड़ लिया मेरे। ओ 500 रुपया देना पड़ेगा इतना। चलो कोई बात नहीं, अभी हम अपनी डेस्टिनेशन पे जो थे तो पहुंच चुके और हमारे को यहाँ से जाने हैं 3 पेटियां ट्रॉली के साथ। इतना तो हम अपने ट्रक पे ऐसे ही रख देंगे, है ना गाइस? ये तो कोई बात होती है, इसको तो हम ऐसे रख देंगे। चलो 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 रिवर्स में करते हैं इसको। और अभी चलेंगे हम अपनी डेस्टिनेशन की तरफ। गाइस ये देख सकते हैं आप, हम चल चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन की तरफ। और ये ओहो क्या कट है भाई साहब। चल चल चल, एक तो इतना बेकार है ना, इतनी बेकार कटिंग है इसकी, मैं क्या बताऊं भाई आप लोगों को। बहुत बेकार कटिंग है इसकी। चलो भगाओ। अरे यार बस चिट कर दिया इन लोगों ने वापिस से। मुझे $500 वापिस देने पड़े पुलिस वालों को। क्या यार, ये पुलिस वाले भी सामने से आके धप्पा कर देते हैं। सामने से आगे धप्पा करते हैं, पीछे से नहीं करते। चलो कोई बात नहीं, वो हमारा डेस्टिनेशन है अगले मोड़ पे ही, घर में शायद। चलो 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 चलो, ये यहाँ से लेंगे हम लेफ्ट और यहाँ चुके हैं हमारे डेस्टिनेशन। तो अभी आ चुके हैं हम अपनी डेस्टिनेशन पे। सर आपका काम हो चुका है, हम अपने बॉक्स लेके आ चुके हैं। ठीक है, थैंक यू सर, थैंक यू। चलो गाइस चलते हैं अब हम नेक्स्ट लेवल देखते हैं कुछ मिलता है। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं। अरे यार एक तो बारिश हुआ और हमने इन गाड़ियों को डिलीवर करना है। तो अभी चलते हैं हम अपनी गाड़ी की तरफ। इसके जॉब पे तो देखो क्या है, ये क्या इंसान है ये, ड्रिफ्टिंग करते हैं ये। अरे कहीं हम चलिए पर चढ़ा देते हैं। चलो चल फुट, चलो दूसरी गाड़ी को भी चलते हैं। कितनी गाड़ियां ले जानी होगी गाड़ी हमारे को? शायद 4। चलो ये चल आगे, चल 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 गाइस। एक और गाड़ी जानी है, एक और 2 गाड़ियां और जानी है। चल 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 पड़, चल पड़, चल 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 गाइस। अभी हम देखते हैं अपने ट्रक को, बुलाते हैं। चल ट्रक, देख लो गाइस ऑटोमेटिक ट्रक है। अब यहाँ चल रहा है, देखो आपके शीशे में आप देख सकते हैं। मैं तो दिख नहीं रहा होगा। चल पड़ ट्रक, स्पीड में चल, स्पीड में। चलो गाइस मैप में देखो मैं गलत आ गया, शिट। आए हाय, चलो कोई बात नहीं, रिवर्स ले लेंगे। ट्रक ड्राइवर है, ट्रक ड्राइवर। चल घूम। और मैजिक गाड़ी वाला कहाँ से गया? शर्म ना आई इन लोगों को। अब मैं कहाँ से जाऊंगा? मेरा ट्रक फंस गया गाइस, मेरा ट्रक फंस गया गाइस, ट्रक। अरे कहाँ से निकालूं? वो गई आगे करके निकल गया। ओ क्या सीन है बाबा। चलो यहाँ से गाइस अच्छा है
एक खंभा तोड़ दिया हमने और खंभे के साथ ही चलेंगे हम। म्यूजिक कर देते हैं बिल्कुल स्लो क्योंकि म्यूजिक का सारा दिमाग खराब। और यहाँ से चलेंगे स्ट्रेट। इसकी स्पीड तो गाइस अच्छी है, बोल तो अच्छी सकते हैं और ड्रिफ्टिंग बहुत कर रही है गाइस। ऊपरी फ्लोर पे देखो आप 3 गाड़ियाँ क्या लग रही है। जहाँ मैंने गाड़ियाँ डाली ना इसके अंदर मेरे को पूरी रेड कार्स लगी थी, पूरी लाल गाड़ी इसके अंदर। ये गाड़ी पहुंचा रही है सर, हमने अपनी गाड़ी। Thank you so much. थैंक यू सो मच। No problem at all. Take care. चलो अब अगले की तरफ चलते हैं। अभी हमने लेना है लेफ्ट, सॉरी गाइस, राइट राइट। चलो अब होगी ना थोड़ी स्पीड टेस्ट क्योंकि ये थोड़ा वो है, खाली है। वो क्या चल रहा है? चलो गाइस चलते हैं, चलो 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 चलो। शायद आगे से हम लेंगे राइट। चल ओए ये तो ज्यादा दूर था। चलो कोई बात नहीं, ड्रिफ्ट करता है ट्रक करता है ड्रिफ्टिंग, जो कि है हमारा ट्रक करता है ड्रिफ्टिंग, जो है हमारा ट्रक। गाइस हम हैवी ड्राइवर है ना, इसलिए हमारा ट्रक ड्रिफ्ट करता है, इसलिए हमारा ट्रक ड्रिफ्ट करता है। ये गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलना। और लास्ट में एक बार आप हमारी नई ट्रक की शक्ल देख लो। आपको इतनी जैसे डिफरेंस नहीं लगा, मैंने डिफरेंस किया। चलो बाय।